हेलो बच्चों, ये देखो कितना सुंदर कार है। वाह, ये क्या है? कार वाला जेसीबी, देखो वेरी नाइस। ओहो, देखो कितना सुंदर। ये क्या है? ट्रैक्टर, पिंजर वाला ट्रैक्टर है। ये तो बैलगाड़ी है। ओहो, देखो कितना सुंदर बैलगाड़ी है। व्हाइट कलर का काव है। वेरी नाइस काव। वाह, देखो ये तो ऊपर जा रही है। किधर जाएगा, किधर जाएगा? ओहो, देखो कितना सारा खिलौने हैं इधर। वेरी नाइस, गुड गुड। ओहो, और क्या है? अबे देखो जोकर है, इसकी फोटो में कैसा है? देखो जोकर वाला मुंह है। और ना ये भी तो ऊपर जा रहा है रैंप से। वेरी नाइस। ओहो, पीछे आ गया। चलो इसको भी रख दिया ऊपर में। और देख सकते हैं ये तो सुपर बाइक है। वाह, वेरी नाइस, सुपर फास्ट बाइक है। ओहो, ये तो ऊपर जा रही है। वेरी नाइस। ये किधर जाएगा? ये देखो बाइक तो ऊपर जा रहा है। और नो एक्सीडेंट कर दिया। ओ शिट। ओहो, देखो ये क्या है? डोरेमोन भी है उधर। ओहो, कितना सारा खिलौने हैं। गाइस देखो, ओ ये क्या है? कैंगरू। ओ नो गाइस, ये देखो ये तो कैंगरू है। इसका आँखें कितने बड़े हैं। ये देखो, हो ये तो ऊपर जा रहा है कैंगरू। ये भी किधर जाएगा अभी देखते हैं। ये भी ऊपर आ गया। और देखते हैं अभी कौन सा है। तो पानी में चलने वाला जहाज है। वाह, वेरी नाइस, पानी में चलने वाला जहाज। इसको भी ऊपर लेके चलते हैं। और नो, कैंगरू को मार दिया। ओहो, ये तो पंडे हो गया। ओहो, ये क्या है? जो कलर वाला गड्डी, देखो उसके पीछे क्या है? तो पीछे में तो डायनासोर है इसका अंदर में। ओ नो, देखो गाइस, इसका अंदर तो डायनासोर है। ओ शिट, पिंजरे में बंद है डायनासोर। ये भी तो ऊपर जा रहा है गाइस, देखो ये भी ऊपर आ गया। कितना सारा खिलौने हैं इधर। कैंगरू है, बाइक है, डोरेमोन है, रैबिट है, चैनल मशीन भी है। ओहो, देखो कितनी